अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में नज़ला ज़ुकाम खांसी एक वबा की सूरत अख्तियार कर चुकी है। हर घर में नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार का कोई ना कोई मरीज़ ज़रूर मौजूद है। ख़ास तौर पर छोटे बच्चे और बूढ़े ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। नज़ला ज़ुकाम गला ख़राब इन दिनों ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है। इसकी वजूहात की अगर बात करें तो फ़ज़ाई आलूदगी, स्मोक, बारिश ना होने की वजह से फ़ज़ा बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड है। तरह तरह के वायरसेस, बैक्टीरिया, जरासीम, गर्दो गुबार, मुख्तलिफ़ धुएँ, केमिकल्स इस वक्त फ़ज़ा में मौजूद हैं। बारिश ना होने की वजह से फ़ज़ा आलूदा है, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। इन दिनों नज़ला ज़ुकाम गला ख़राब ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है। वायरल इन्फेक्शन में जो आम तौर पर इस्तेमाल होने वाली एंटीबायोटिक्स हैं, इनका कोई रोल नहीं होता। मैंने नोट किया है कि ज़्यादातर लोग बहुत सारी एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं नज़ला ज़ुकाम को ठीक करने के लिए, गला ख़राब खांसी को ठीक करने के लिए। और चूँकि वायरल इन्फेक्शंस जितनी भी होती हैं ये अपना ड्यूरेशन पूरा करती हैं, अपना मुद्दत पूरा करने के बाद ठीक होती हैं। लोग जल्दी ठीक होने के लिए मुख्तलिफ़ डॉक्टर चेंज कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ एंटीबायोटिक्स के सिरप चेंज कर रहे हैं, जिसकी वजह से छोटे बच्चों में ख़ास तौर पर जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा सामने आ रहे हैं। वायरल इन्फेक्शंस जितनी भी गला ख़राब नज़ला ज़ुकाम की वजह बनती हैं, ये ज़्यादातर 5 से 7 दिन के अंदर ठीक हो जाती हैं। इसलिए तरह तरह की अद्वियात इस्तेमाल करने की बजाय बुखार के लिए पैरासीटामोल यानी कि पैनाडोल, कालपोल वगैरह, और नज़ला ज़ुकाम के लिए कोई भी एंटी एलर्जिक मेडिसन जिस तरह के सिट्रीज़िन, रिजिक्स, ज़ायरेटिक, टी-डे वगैरह वो, और खांसी के लिए कोई भी खांसी का सिरप जिस तरह एसिफाइल कफ सिरप है, अगर खुश खांसी है कोरेक्स डी, कम्बिनोल डी वगैरह, इसी तरह कोफर सिरप, ये आप अपने डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल कर सकते हैं और इन अद्वियात को ठीक होने तक कंटिन्यू रखें। बार बार डॉक्टर और अद्वियात बदलने से, तरह तरह की एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करने से बच्चों के अंदर एंटीबायोटिक्स रेजिस्टेंस जो है वो पैदा हो रही है और बच्चों में अद्वियात असर करना फिर छोड़ देती हैं। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इन दिनों नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है, तो इसमें कुछ एहतियाती तदाबीर हैं, उन पर लाजमी अमल करें। सबसे पहली बात कि नज़ला ज़ुकाम खांसी होने की सूरत में मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें, दूसरों से फासला रखें, खांसी करते वक्त, छींकते वक्त दूसरों से लाजमी फासला रखें, अपना मुंह ढाँप कर रखें ताकि ये बीमारी दूसरों में मुंतकिल ना हो। ठंडी और खट्टी अशिया, बाज़ारी अशिया से परहेज़ करें। कोल्ड ड्रिंक्स, बाज़ारी जूसेस वगैरह से परहेज़ करें। स्टीम लें, अगर आपके पास नेबुलाइज़ वाली मशीन है तो उससे नेबुलाइज़ करें। गर्म मशरूबात का इस्तेमाल करें जैसे कि चाय वगैरह, सूप, कहवा, इसका इस्तेमाल करें। गर्म पानी में, नीम गर्म पानी में शहद डालकर वो पिएं। इसके अलावा 1 चम्मच शहद में 6 से 7 ड्रॉप्स जो जिंजर है, अदरक का रस है, वो मिलाकर वो इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे बच्चों में आप 2 से 3 ड्रॉप्स जिंजर के रस के हाफ़ जो स्पून है शहद का, उसमें मिक्स करके इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। नीम गर्म पानी में नमक डालकर उससे गरारे करें। अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, क़ुव्वत मुदाफ़त को मज़बूत करने के लिए अपनी डाइट अच्छी रखें, हेल्दी डाइट लें। विटामिन सी से भरपूर ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करें जिस तरह ऑरेंज, मौसमी, इनमें विटामिन सी बहुत रिच क्वांटिटी में मौजूद होता है, इनका इस्तेमाल करें।
या आप विटामिन सी का कोई सप्लीमेंट भी इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह के मार्केट में टैबलेट सी कौन आती है वो आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से मशवरा लाजमी करें। इसके अलावा बॉयल अंडे का इस्तेमाल करें। नट्स जो हैं, ड्राई फ्रूट्स, काजू, पिस्ता, बादाम, अखरोट वगैरह, इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसके अलावा सर्दी में बिला ज़रूरत सफ़र करने से गुरेज़ करें। अगर बाहर जाना ज़रूरी है, बाइक पर सफ़र करना ज़रूरी है, तो अपना चेहरा किसी गर्म रुमाल या किसी भी मफरल वगैरह से अच्छी तरह ढांप कर रखें। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब होने की सूरत में मास्क का लाजमी इस्तेमाल करना है। दूसरों से फ़ासला लाजमी रखें ताकि आपकी वजह से कोई और शख्स मुतासर ना हो सके। ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। आपसे मुलाकात होगी किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।